हमारे सर बोल रहे हैं कि बोटिंग करना है तो हमें उस बोट के पास जाना पड़ेगा जो काफ़ी नीचे है और हम काफ़ी ऊपर खड़े हुए हैं। देख सकते हो बोट दिखाई दे रहा है। तो चलिए दोस्तों, अब हम बोटिंग के लिए जाते हैं, बोटिंग का लुत्फ़ उठाएंगे अब। हाँ हाँ हाँ।
लाइट पड़ गई एक मिनट बस पीछे आगे तो ज़्यादा टाइम नहीं है जाते हैं वहाँ हाँ इधर से रहना चाहिए बस भाई अच्छा एक तरफा मोबाइल में छाड़ लो ब्लॉग में डालने के लिए पैसा देना भाई दोनों हाँ क्या जल्दी किया जो क्या है हाँ चल ठीक है छोड़ने का हाँ ये वो सब क्या वो ऊपर में जो है वो तो कॉपी लेगा हाँ वैसे चला जो है सुलग जाए मन आज इस मौसम में लगी कैसी है मैं थोड़ा लेना भाई kamu tuh aneh pak, video tadi dia. Mana dong? वहीं पे होगा पूरा तो। पूरा चार मार दीजिए। सेल्फी अच्छा होता तो इसमें से क्लिक करते हैं चल ले पूरा सब साइड कितना हो रहा है नहीं जाएंगे इसके बाद जाएंगे मतलब बैतलपुर जाके फिर तीरथ घाट वो अलग से रहता है वो वहाँ भी 50 किलोमीटर नहीं जाओ वही बैतलपुर होकर तो यहाँ पड़ेगा वो भी तक ऐसे झरना है मोबाइल तो भीग जाएगा मित्रों भीग जाएंगे भाई वीडियो बनाएंगे ना बाहर ले रहा भीग जाएंगे चले जाएगा मेन जगह पे भीग जाएंगे तो भीग गए थोड़ा मेरा जल्दी जल्दी कवर कर उधर जाओ उधर जाना चालू है क्या हाँ ऐसे का ऐसे घुमा अच्छा आ तो गए ना मेन वाला इधर है जगह चलेगा हाँ
अबे उठाते कैसे लोगे? अमरेंद्र बाहुबली। भैया को मैं दे दूँ आ जाएंगे। इनको नहीं, अभी नहीं आ रहा है, इसमें पानी पड़ दे रहा है, पूरा बेकार है, अंधार हो जाता है, पानी आ जा रहा है। वहाँ ले जाएगा। क्या कभी अंबर से सूर्य बिछड़ता है, क्या कभी बिन बाती दीपक जलता है, कैसी है अनहोनी रात हुई ना, छोड़ गया जो तो कैसे जिएंगे हम। एकदम ज़्यादा जाते हो और बोटिंग मत कर। हाँ, अभी अभी पानी स्थिर है ना, तो नदी सामने लेके चला रे बटोइया, हे डगर डगर ये सुहानी सी सवार, जरा रोकने दे। ओ ओ ओ, ब्रेकर आ गया, ब्रेकर ब्रेकर ब्रेकर। बारिश हुआ भी बहुत बढ़िया लगा, पूरा भिजी बोलो, बहुत बढ़िया लगे, पूरा ले जाओ वहाँ तक ले जाओ, भीग जाएगा सब। श्री राम।